हेलो भाई, ये एक सेमी 230 मशीन है। इससे मैं नदी का चौड़ीकरण कर रहा हूँ। जो अभी मैं कर रहा हूँ ये पूरा गीला मिट्टी निकाल रहा हूँ। ये ब्रिज बनाने के समय डाला हुआ था। ये ब्रिज बनाया है, इसमें डाल दिया था। इसके लिए इसको साइड करना पड़ेगा। गाँव वाला की मांग है कि इधर भी चावला करके ही देना है। इसके लिए मिट्टी इधर डालेगा, सूखेगा, उसके बाद शिफ्टिंग करेगा। क्योंकि ये समुंदर का पानी है। समुंदर के पानी में 2 मीटर बढ़ता है, शाम में 2 मीटर बढ़ जाएगा। अभी मॉर्निंग टाइम है तो 2 मीटर कम है। इसके लिए वो निकाल लें, लंच बंद मशीन बंद कर लें।